दोस्तों, इस समय खांसी अधिक लोगों को हो रही है। जिन लोगों को खांसी हो रही है उनको अल्फ़ा कफ़ सिरप जो कि डब्ल्यूएसआई कंपनी की है और ये होम्योपैथिक मेडिसिन है। यह एक सुरक्षित दवाई है। इसको बड़े बूढ़े और बच्चे कोई भी ले सकता है और इसमें कोई भी नशीला पदार्थ नहीं पड़ा है। इसको कोई अगर बड़ा व्यक्ति ले रहा है तो 1 से 2 चम्मच दिन में 3 से 4 बार, या कोई बच्चा है तो उसको आधा चम्मच दिन में 3 से 4 बार दें, या कोई बच्चा है तो उसको आधा चम्मच दिन में 3 से 4 बार दें।